अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम और आप देख रहे हैं पैरट ब्रीड पॉइंट चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में परिंदों से होने वाली 40,000 की आमदनी का प्रूफ दिखाने वाला हूं। ये आमदनी मेरे घर में लगाए हुए मेरे सेटअप की है, लेकिन इससे पहले मुझे कुछ गिला है उन दोस्तों से जो मुझे बैड कमेंट करते हैं। कहते हैं कि अगर दिल में कोई बात हो तो दोस्तों से शेयर कर लेने से दिल का बोझ हल्का हो जाता है। दोस्तों, चंद बातें मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। इसके बाद मैं आपको अपने सेटअप का विज़िट करवाऊँगा और परिंदों से होने वाली आमदनी आपको दिखाऊँगा। मुझे बड़े अफ़सोस के साथ कहना पड़ रहा है कि बहुत से लोग मुझे कमेंट करते हैं, कहते हैं कि ये सब बकवास है। परिंदों के बारे में आप जो बता रहे हो, ये तो बच्चे निकालते ही नहीं हैं। ये तो शौकिया तौर पर बस घरों में रखे जाते हैं खूबसूरती के लिए। इनसे भला हम कैसे पैसे कमा सकते हैं? ये सब बकवास है। एक दोस्त तो कह रहे थे कि आप फ्रॉड हो। भला बंदा पूछे मैंने इनसे कौन सा फ्रॉड कर लिया है। एक भाई कह रहे थे आपको पता ही नहीं है, बस ऐसे ही बताने बैठ गए हो। ठीक है, मैं इंसान हूँ, कोई गलती हो सकती है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप मुझे बेइज्जत करो। दोस्तों, हम जब नए थे तब हम लोगों के घरों में परिंदे देखने के लिए जाया करते थे। तो दोस्तों, हमें कोई अपने परिंदे नहीं दिखाता था। हम उनसे बड़ी रिक्वेस्ट करते थे कि आप हमें फार्म का विज़िट करवा दो, ताकि हमें पता चले कि आप किस तरीके से ब्रीडिंग करवा रहे हो। तो विज़िट दूर की बात दोस्तों, हमें कोई उनके बारे में कोई बात नहीं बताता था। और दोस्तों, मैं आपको एक बात बताऊं तो सुनिए, सूरत हाल अभी भी वैसी की वैसी ही है। बड़े फार्मर किसी छोटे फार्मर को कोई बात नहीं बताते। कोई फार्म का विज़िट करवाने के लिए कहे तो कहते हैं हम परिंदे नहीं दिखाते, इनको नज़र लग जाती है। दोस्तों, मैं तो आपको अपने घर में लगे हुए सेटअप की वीडियो दिखाता हूँ और एक एक बात बताता हूँ। कोशिश करता हूँ कि आपको हर पहलू से समझा सकूँ। अब एक दोस्त कह रहे थे कि हमें तो इनके बारे में पता नहीं है, आप कोई ऐसा फार्मूला बताएं कि हम जोड़ा लगाएं और वो फ़ौरन अंडे दे दे। तो भाई, ये कैसी बात हुई? ऐसा कोई फार्मूला मेरे भाई नहीं होता। आपको पहले जब तक इनके बारे में नॉलेज नहीं होगा, आप इनकी फार्मिंग जब तक नहीं सीखेंगे, तब तक आप इनसे अर्निंग नहीं कर सकते। तो दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का मकसद आपको इनकी फार्मिंग ही सिखाना है, ना कि आपसे कोई फ्रॉड करना। दोस्तों, बातें बहुत हो गई, शिकवे बहुत हो गए। मूड को खुशगवार कीजिए और चलिए मेरे साथ हमारे फार्म की तरफ। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको अपने फार्म का विज़िट करवाता हूँ। दोस्तों, हम अपने फार्म में आ चुके हैं। ये मेरा कॉकटेल का सेटअप है, देख लीजिए। और ये मेरा बजीज़ का सेटअप है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको इनसे होने वाली ब्रीडिंग दिखाता हूँ, जो इन्होंने ब्रीड की है, जो इन्होंने बच्चे निकाले हैं, जो इन्होंने अंडे दिए हैं, जो भी इनका रिज़ल्ट है मैं आपको दिखाता हूँ। तो इससे शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, माशाल्लाह से अंडे 6 अंडे दे रखे हैं। दूसरे केज की तरफ, दूसरे केज में नहीं, अभी मैटिंग में चल रहा है, पेयर मैटिंग कर रहा है। इंशाल्लाह 2-4 दिनों में अंडे रख लेगा। तीसरे केज में चलते हैं। तो माशाल्लाह से 2 बच्चे निकाले हुए हैं, एक येलो है और एक वाइट है। येलो पाइड और वाइट पाइड में 2 बच्चे निकाले। तीसरे चौथे केज की तरफ, तो चौथे केज में भी माशाल्लाह से बच्चे निकाले हुए हैं। 2 बच्चे नज़र आ रहे हैं दोस्तों, 2 3 है, 3 बच्चे माशाल्लाह से। चौथे केज वालों ने भी 3 बच्चे निकाले हैं। पाँचवें केज की तरफ चलें
तो दोस्तों माशाल्लाह से बच्चे निकाले हुए हैं। 1 2 3 बच्चे दोस्तों निकाले हुए हैं। हाँ 1 2 3। छठे केज की तरफ नहीं, यहाँ कुछ नहीं है। नीचे वाले पोर्शन की तरफ देखते हैं पहले केज में क्या है। माशाल्लाह से बच्चे निकले हैं दोस्तों। 2 बच्चे निकल आए हैं। 4 अंडे अभी भी पड़े हैं और इनमें से 3 अंडे जो हैं वो फर्टाइल बच्चों वाले नज़र आ रहे हैं। एक अंडा शायद ख़राब होगा, यानी 3 2 5 बच्चे निकलेंगे इंशाल्लाह। उसके बाद ये पोर्शन आ गया। माशाल्लाह से बच्चे निकाले हुए हैं और इन्होंने 1 2 3 4, इसको निकाल के देखते हैं हांडी को। माशाल्लाह से 5 दोस्तों 5 बच्चे इस हांडी वालों ने, इस पेयर ने निकाले हुए हैं और बच्चे भी माशाल्लाह सारे हेल्दी हैं और 1 हफ्ते में बाहर आ जाएंगे। बहुत अच्छी प्रोग्रेस है दोस्तों। उसके बाद ये वाली हांडी आ गई। इस हांडी में दोस्तों पेयर अंदर बैठा है। इस हांडी में दोस्तों कुछ नहीं है। उसके बाद ये वाली हांडी, इसने भी माशाल्लाह बच्चे निकाले हुए हैं। 1 2 3 और 4 बच्चे हैं दोस्तों। बहुत आला प्रोग्रेस है, बहुत अच्छी प्रोग्रेस है दोस्तों। इसके बाद ये पेयर आ गया। एक बच्चा इसका बाहर निकल के बैठा है नीचे, वो देखें। और अंदर माशाल्लाह से 2 बच्चे बैठे हैं और तैयार हैं, तकरीबन 2-4 दिनों में कंप्लीट फ्लाइंग में आ जाएंगे। हेल्दी वेल्दी हैं, ठीक हैं। 2 बच्चे अंदर बैठे हैं ब्लू कलर के, एक सब्ज़ ग्रीन कलर का बाहर बैठा है। उसके बाद नीचे वाले पोर्शन में देखेंगे तो माशाल्लाह से अंडे दिए हुए हैं। 1 2 3 4 5 6 अंडे हैं माशाल्लाह से। उसके बाद ये वाला पोर्शन, ये वाला, ये बच्चे, इसके बच्चे बाहर आ गए हैं। ये पहला बच्चा बैठा है, ये 2 नीचे बच्चे बैठे हैं, ये बच्चा बैठा है इधर और एक बच्चा अंदर है। ये लाइट ब्लू कलर का। 3 ये हो गए, एक अंदर हो गया और 4 बच्चे दोस्तों। इस पेयर ने 4 बच्चे निकाले। ये देखिए दोस्तों, एक अंदर बैठा है और मेरे ख्याल से एक अंडा भी मादा ने नया दे दिया है दोबारा से। 3 और 1 4, ठीक है दोस्तों। उसके बाद ये पोर्शन आ गया, ये केज आ गया। इसके सारे बच्चे बाहर आ गए हैं, वो देखें नीचे बैठे हैं और मादा ने दोबारा अंडे दे लिए हैं। उसके बाद ये वाला केज आ गया। इसकी हांडी खाली है, इसमें कुछ नहीं है। ये मादा बीमार हो गई थी, अब ठीक है। उसके बाद ये हांडी आ गई, इसमें माशाल्लाह से बच्चे पड़े हैं दोस्तों। देखें इसने भी बच्चे निकाले हुए हैं, ये देखें 4 बच्चे हैं इसके नीचे दोस्तों। अब इसको तंग नहीं करेंगे, छेड़ेंगे नहीं। इस केज में देखें तो इसने भी माशाल्लाह बच्चे निकाले हुए हैं। 2 बच्चे हैं दोस्तों इसके नीचे। अब नीचे वाले पोर्शन में ये पेयर नया छोड़ा है मैंने, इसमें हांडी भी नहीं लगाई है। ये पेयर भी नया छोड़ा है,
ये पेयर पुराना है, इसको देखते हैं दोस्तों। इस पेयर ने भी बच्चे निकाले हुए हैं माशाल्लाह से, 4 बच्चे। देखें दोस्तों, यही आमदन है, यही इसकी ब्रीडिंग जो है, यही आमदनी है। ये पेयर भी नया था। तो दोस्तों आते हैं कॉकटेल की तरफ। ये कॉकटेल का पेयर है। इसके बॉक्स में देखें तो माशाल्लाह से बच्चे निकले हुए हैं। ये देखें दोस्तों, 3 बच्चे कॉकटेल के। उसके नीचे वाले केज में, इस वाले केज में क्रीम का जोड़ा है और उन्होंने 2 बच्चे निकाले हुए हैं। 2 अंडे ख़राब हो गए हैं और 2 बच्चे रेड आइज़ में क्रीम के पेयर ने निकाले हुए हैं। अंडों को निकाल देते हैं क्योंकि अंडे ख़राब हो चुके हैं। तो उसके बाद नीचे वाला केज आ गया। इस केज में अंडे दिए हुए हैं, 4 अंडे पड़े हैं, मादा बैठी थी अंडों पर। उसके बाद ये वाला केज आ गया। इस केज में बच्चे निकाले हुए हैं दोस्तों माशाल्लाह से। 3 बच्चे हैं दोस्तों, 3 बच्चे हैं दोस्तों, 3 बच्चे निकाले हुए हैं इस केज में भी। उसके बाद ये वाला केज आ गया। इसमें 4 अंडे, बुरा थोड़ा सा कम है, मैं बाद में डाल दूंगा। तो 4 अंडे पड़े हैं दोस्तों। उसके बाद ये वाला केज आ गया। इसमें 2 अंडे, 3 अंडे पड़े हैं। यानी कोई बॉक्स भी अंडे बच्चों के बगैर नहीं है, इसमें भी अंडे पड़े हैं दोस्तों। यही एक कामयाब फार्मर की निशानी है। ठीक है दोस्तों, ये देखें दोस्तों, अंडे पड़े हैं। ये भी क्रीम का पेयर था, कॉमन जिसे कहते हैं। ये पेयर आ गया। इसने अंडा, क्रीम की मादा थी, अंडा दिया है अभी, मेरे ख्याल से आज ही दिया है। उसके बाद ये पेयर आ गया फान का। इसने माशाल्लाह से 4 बच्चे निकाले हुए हैं दोस्तों। ये देखें, यही इनकी आमदन है दोस्तों, यही इनकी इनकम है। वो दोस्त जो कहते हैं ये ब्रीड नहीं करते, तो वो देख लें दोस्तों कि ये इनकी ब्रीड है, यही आमदन है। इन बच्चों को हम सेल करेंगे तो हमें फ़ायदा हो जाएगा, हमें पैसे मिल जाएंगे। ये देखें दोस्तों, 4 बच्चे निकले हुए हैं, अभी 3-4 दिनों के ही हैं। ये देखें दोस्तों, 4 बच्चे हैं। तो देख लें, दोस्त जो कहते हैं कि ये बच्चे नहीं निकालते, ये तो ऐसे ही होते हैं रखने के लिए घरों में। ये देखें दोस्तों, कोई भी केज अल्लाह के फजलो करम से अंडे और बच्चों के बगैर नहीं है। ये जो जितनी भी ब्रीड निकली हुई है या जो 15 दिनों में बाहर आने वाली है, अगर हम इसका अंदाज़ा लगाएं तो इसको सेल करके मुझे 35 से 40 हज़ार रुपये मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, मैं दुआ करता हूँ कि आप भी मेरी तरह इनसे इस तरह ब्रीड लेने के काबिल हो जाएं और आप भी घर बैठे इनसे पैसे कमा सकें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।